Hello viewers, Assalamu alaikum. Welcome to my channel Parrot Bird Videos. My name is Shamir Ansar. How are you? I hope so. आप बिल्कुल ठीक होंगे और अपने पैरट्स की देखभाल में मसरूफ़ होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो पैरट्स की ब्रीडिंग के बारे में है। तो आज मैं आपको ये जो पैरट्स बजीज होते हैं उनकी ब्रीडिंग का फार्मूला बताऊंगा। तो सबसे पहले आपने लेनी है स्पेनिश, जिसे हम पालक बोलते हैं। इसे थोड़ा सा पानी लेकर इसको उसमें बॉयल कर लेना है ताकि इसके अंदर से जो जरासीम है वो निकल जाए और ये बिल्कुल साफ़ हो जाए। तो उसके बाद आपने इसे कुछ देर खुश्क होने के लिए छत पर या धूप में कहीं भी 10 से 15 मिनट के लिए रख देना है, जिससे ये खुश्क हो जाए। देखें मैंने ये इसे बॉयल किया हुआ था और ये अब खुश्क हो गए हैं। तो इनकी आपने ये जो डालियाँ हैं वो काट लेनी है और इन्हें इस तरह रख लेना है। तो उसके बाद हमने लेना है धनिया। जितने एक बात मैं आपको बता दूं, आपने अपने पेरेंट्स के पेयर के जितने आपके पास पेयर हैं उसके लिहाज से आपने ये पालक, स्पेनिश और धनिया और भुट्टा, जिसे कि हम छल्ली कहते हैं, वो लेना है। ये देखें मेरे पास अब 3 पेयर हैं, तो मैंने ये देखें 3, 4 और 5 पत्ते लिए हुए हैं। तो चलें आगे मैं आपको बताता हूँ। ये जो धनिया है इसकी मेरे पास अब 3 पेयर हैं, तो 2, 3, 4, 5, 6, 7 इसकी डालियाँ ली हुई हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक ज़रूरी बात बता दूं, ये जो फार्मूला है इसमें ये जो पालक के पत्ते हैं और ये जो धनिया के पत्ते हैं इनको आपने क्रश करके डालना है, और ये जो भुट्टा है इसे भी आपने क्रश करके डालना है। तो चले मैं आपको क्रश करना बताता हूँ किस तरह इनको क्रश कर। तो मैं आपको बता दूँ, ये जो भुट्टा है इसे हमने क्रश करना है और ये जो पालक है और ये जो धनिया है इसे हमने चॉप करना है। तो चले मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, आपने अपने पैरेट्स के हिसाब से इसमें भुट्टे में से ये दाने निकाल लेने हैं। ये देखें, तो ये जैसा कि आप देख रहे हैं मैं ये इस भुट्टे को क्रश कर रहा हूँ। तो दिखाता हूँ। तो 2 मिनट अभी मुझे आप दे, मैं इसे क्रश करके और इनको काट के आपको फार्मूला बना के दिखाता हूँ। तो उम्मीद है आप सबको ये वीडियो पसंद आएगी। जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने स्पेनिश यानी कि पालक को काट लिया। ये देखें इस तरह से इसे छोटे छोटे इसके पीस करना है। ये देख रहे हैं आप, इस तरह इसके छोटे छोटे पीस करना है। तो अब मैं आपको धनिया काट के वो दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने अब धनिया भी काट लिया है। तो मैं आपको एक बात ये ज़रूर बता दूं कि ये जो धनिया है इसे इसकी ज़्यादा मिकदार नहीं डालनी इनको, क्योंकि ये जो धनिया है ये होता है ठंडा। तो इसकी वजह से ये जो पैरेट ठंडा होता है, तो जिसकी वजह से पैरेट्स को ग्रीन मोशन लग जाते हैं। तो कई बंदे जो होते हैं उन्हें नहीं मालूम होता, तो वो ज़्यादा डाल देते हैं, तो जिसकी वजह से उनके पैरेट्स बीमार हो जाते हैं, उन्हें ग्रीन मोशन लग जाते हैं। तो चलें ये देखें मैंने अब धनिया भी काट लिया है और पालक भी काट लिया है। अब मैं आपको भुट्टा क्रश करके दिखाता हूँ। हाँ व्यूवर्स, तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि अब मैंने धनिया भी काट लिया है, तो भुट्टा भी क्रश कर लिया है और ये पालक भी। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो भुट्टा है इसे मैंने ग्राइंडर में डालकर क्रश किया है। तो कई लोग होते हैं जो कहते हैं कि यार हमारे घर ग्राइंडर नहीं है तो हम इसे कैसे क्रश करें। यहाँ कई लोगों के घर में किसी वक्त ग्राइंडर मौजूद नहीं होता या ख़राब हो जाता है, कोई भी मसला बन जाता है। तो उन्हें मैं बता दूं कि वो कद्दूकश को तो आप जानते होंगे, कद्दूकश जिसे आमतौर पर मूली कंडा करते हैं, तो उससे भी हम क्रश कर सकते हैं। लेकिन उससे ये है ना कि उससे ज़्यादा जो भुट्टा है ज़्यादा वो वेस्ट हो जाता है, तो उससे बिल्कुल थोड़ा सा बचता है। तो अभी मैं आपको ये मिक्स करके दिखाता हूँ। देखें मैं इसे मिक्स कर रहा हूँ। तो आपने एक बात याद रखनी है कि ये जो धनिया है ये ज़्यादा नहीं डालना। तो ये मिक्सचर जब तैयार हो जाता है तो मैं आपको दिखाता हूँ। जी व्यूवर्स देखें, अब ये आप देख सकते हैं कि ये मिक्सचर बिल्कुल रेडी है। तो जी व्यूवर्स, तो ये देखें अब मैं ये पैरेट्स को सर्व करने लगा हूँ। ये देखें, जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने ये
इनके लिए ये डाल दिए हैं। इसमें इस पिंजरे में 4 पेयर हैं, तो ये मैंने डाल दिया। तो अब चलते हैं अब दूसरे की तरफ। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये मैंने अब ये जो दूसरा एक पेयर अलहदा उसके लिए भी डाल दिया। ये देखिए, अब मैं उम्मीद करता हूँ कि इसे ये जल्दी ब्रीड करेंगे। तो ये देखें, जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैंने ये दोनों केजेस में डाल दिए हैं। तो अब ये खाएंगे तो उम्मीद है कि ये जल्द ब्रीड करेंगे। तो एक बात मैं आपको बता दूं कि ये जो फार्मूला मैंने आपको बनाना सिखाया है, ये ज़्यादा नहीं डालना। ये हफ्ते में 2 दफ़ा इन्हें डालना है। हफ्ते में दो दफ़ा ठीक है, 2 दफ़ा डाल लें। तो हमारा चैनल ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, और अगर आपको कोई बात कहनी है तो कमेंट करें, और इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आपको मिलते रहें और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के साथ। और अपना ख्याल रखिएगा और अपने पेरेंट्स का भी ख्याल रखिएगा। तो खुदा हाफिज़।